ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞಾ ಸಂಸ್ಥೆ ಅಥವಾ ಇಸ್ಕಾನ್ ಕಳೆದ 50 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ಪ್ರಪಂಚದಾದ್ಯಂತ ಹರಡುವಲ್ಲಿ ನಿರತವಾಗಿದೆ. ಚೈತನ್ಯ ಮಹಾಪ್ರಭುಗಳ ಅತ್ಯಮೂಲ್ಯ ಕೊಡುಗೆಯಾದ ಯುಗಧರ್ಮ, ಕಲಿಯುಗದ ಮಹಾಮಂತ್ರ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ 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 ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ ಮಂತ್ರವನ್ನು ವಿಶ್ವದೆಲ್ಲೆಡೆ ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡುವುದರಲ್ಲಿ ಇಸ್ಕಾನ್ ಸತತವಾಗಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತಿದೆ. ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ವಿಶ್ವದೆಲ್ಲೆಡೆ ಪಸರಿಸಲೆಂದೇ ಶ್ರೀಲಾ ಪ್ರಭುಪಾದರು 1966 ಅಮೆರಿಕದ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕ್ನಲ್ಲಿ ಇಸ್ಕಾನನ್ನು ಸ್ಥಾಪಿಸಿದರು. ಕೇವಲ 12 ವರ್ಷಗಳ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಪಂಚದೆಲ್ಲೆಡೆ 108 ಕೃಷ್ಣ ದೇವಸ್ಥಾನಗಳನ್ನು ಸ್ಥಾಪಿಸುವ ಮೂಲಕ ತಮ್ಮ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ಮೆರೆದರು. ಶ್ರೀಲಾ ಪ್ರಭುಪಾದರು ಸ್ಥಾಪಿಸಿದ ಇಸ್ಕಾನ್ ಸಂಸ್ಥೆಯು ಬೆಳೆದು ಹೆಮ್ಮರವಾಗಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ವಿಶ್ವದೆಲ್ಲೆಡೆ 500 ಹೆಚ್ಚು ದೇವಾಲಯಗಳು ಹಾಗೂ ಕೋಟ್ಯಾಂತರ ಮಂದಿ ಭಕ್ತಾದಿಗಳನ್ನು ಒಳಗೊಂಡಿದೆ. ಕೃಷ್ಣ ನಾಮದ ಮಹತ್ವ ಹಾಗೂ ಪ್ರಚಾರ ಎಲ್ಲೆಡೆ ತೀವ್ರಗತಿಯಲ್ಲಿ ವ್ಯಾಪಿಸುತ್ತಿದೆ. ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭುಪಾದ ಹಾಗೂ ಭಗವದ್ಗೀತೆಯ ಸಂದೇಶದಿಂದ ಪ್ರಭಾವಿತಗೊಂಡ ಪ್ರಭುಪಾದ ಶಿಷ್ಯರ ತಂಡ ನಾಮನಿಷ್ಠದಾಸರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ಕರಾವಳಿಯೆಲ್ಲೆಡೆ ಪಸರಿಸುವ ಪಣ ತೊಟ್ಟಿದೆ. ಧಾರ್ಮಿಕ ಶ್ರದ್ಧೆಯುಳ್ಳ ಮಂಗಳೂರಿನ ಜನತೆ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ತುಂಬು ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ವಾಗತಿಸಿದೆ. ಇಸ್ಕಾನ್ ಮಂಗಳೂರು ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದರ ಆರಾಧನೆಯನ್ನು ಮಂಗಳೂರಿನ ನಂತೂರಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿತು. ಅಂದಿನಿಂದ ಈ ದೇವಾಲಯವು ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯ ದಿವ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರ ಹಾಗೂ ಮಂಗಳೂರಿನ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಕೇಂದ್ರವಾಗಿದೆ. ನಗರದಾದ್ಯಂತ ಹಲವಾರು ಭಕ್ತರನ್ನು ತನ್ನೆಡೆಗೆ ಸೆಳೆಯುವ ಈ ದೇವಾಲಯದಲ್ಲಿ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದರಿಗೆ ದಿನಕ್ಕೈದು ಬಾರಿ ವಿಧಿವತ್ತಾಗಿ ಪೂಜಾರಾಧನೆಗಳು, ನೈವೇದ್ಯ, ಕೀರ್ತನೆ, ಭಗವದ್ಗೀತಾ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತದ ಪ್ರವಚನಗಳು ನಿರಂತರವಾಗಿ ನಡೆಯುತ್ತಾ ಬಂದಿವೆ. ವಿದ್ಯಾನಗರಿ ಎಂದೇ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾದ ಮಂಗಳೂರು ದೇಶದೆಲ್ಲೆಡೆಯಿಂದ ಹಲವಾರು ಯುವ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನು ತನ್ನೆಡೆಗೆ ಸೆಳೆಯುತ್ತಿದೆ. ಇವರಲ್ಲಿ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಮತ್ತು ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ತುಂಬುವಲ್ಲಿ ಇಸ್ಕಾನ್ ಮಂಗಳೂರು ಸತತವಾಗಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತಿದೆ. ವಿದ್ಯಾಪಾರಂಗತರಾದ ಇಸ್ಕಾನ್ ಮಂಗಳೂರಿನ ಭಕ್ತಾದಿ ತಂಡ ಮಂಗಳೂರಿನ ಎಲ್ಲ ಕಾಲೇಜುಗಳಿಗೆ ಭೇಟಿ ನೀಡಿ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಬೋಧನೆ ಹಾಗೂ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆಯನ್ನು ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡುತ್ತಿದೆ. ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನಿಜಕ್ಕೂ ವರದಾನವಾಗಿದೆ. ಇಸ್ಕಾನ್ ಮಂಗಳೂರಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಶಾಲಾ ಕಾಲೇಜುಗಳಿಂದ ಅಪಾರ ಪ್ರಶಂಸೆ ದೊರೆತಿದೆ. ಕಾಲೇಜುಗಳ ವ್ಯವಸ್ಥಾಪಕ ಸಮಿತಿಯಿಂದ ತುಂಬ ಸಹಕಾರವೂ ದೊರೆಯುತ್ತಿದೆ. ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳನ್ನು ಒಳ್ಳೆಯ ಪ್ರಜೆಗಳನ್ನಾಗಿ ಪರಿವರ್ತಿಸುತ್ತಿದೆ. ಇದಲ್ಲದೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ಪವಿತ್ರ ಧಾಮಗಳಿಗೆ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಯಾತ್ರೆಗಳನ್ನು ಕೂಡ ಇವರು ಆಯೋಜಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಪವಿತ್ರ ಗ್ರಂಥವಾದ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಹಾಗೂ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ಸಾವಿರಾರು ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಹಂಚಲಾಗುತ್ತಿದೆ. ಧಾರ್ಮಿಕ ಹಬ್ಬಗಳಾದ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಜನ್ಮಾಷ್ಟಮಿ, ಗೌರಪೂರ್ಣಿಮಾ, ರಾಮನವಮಿ, ನರಸಿಂಹ ಜಯಂತಿ ಮುಂತಾದವುಗಳನ್ನು ಸಾರ್ವಜನಿಕ ವಲಯದಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಅದ್ಧೂರಿಯಾಗಿ ಆಚರಿಸುವುದರಲ್ಲಿ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದ್ ಭಕ್ತ ತಂಡದ್ದು ಎತ್ತಿದ ಕೈ. ಸಾವಿರಾರು ಜನರು ಈ ಹಬ್ಬಗಳಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿ ಭಗವಂತನ ಕೃಪೆಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಆಯೋಜನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುತ್ತಿದೆ. ನಮ್ಮ ಆತ್ಮೀಯ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಗುರು ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭುಪಾದರು ತಮ್ಮ ಅತ್ಯಮೂಲ್ಯ ಸಂಪತ್ತಾದ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಕೊಡುಗೆಯಾಗಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಮಾನವ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನುಂಟು ಮಾಡಿದೆ ಎಂದರೆ ಸುಳ್ಳಾಗಲಾರದು. ಈ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಲಕ್ಷಾಂತರ ಜನರ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಪರಿವರ್ತನೆಯನ್ನುಂಟು ಮಾಡಿದೆ. ಪ್ರಪಂಚದ ಎಲ್ಲ ಭಾಷೆಗಳಲ್ಲಿ ಲಭ್ಯವಿರುವ ಈ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಕೈಗೆಟುಕುವ ದರದಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವದೆಲ್ಲೆಡೆ ದೊರಕುತ್ತಿವೆ. ಇಸ್ಕಾನ್ ಇದೀಗ ಪ್ರಪಂಚದ ಅತ್ಯಂತ ದೊಡ್ಡ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಪುಸ್ತಕದ ಪ್ರಕಾಶಕರು ಎಂಬ ಹೆಗ್ಗಳಿಕೆಗೂ ಪಾತ್ರವಾಗಿದೆ. ಇಸ್ಕಾನ್ ಮಂಗಳೂರು ಈ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ಮನೆ ಮನೆಗೆ ತೆರಳಿ ಜನರಿಗೆ ತಲುಪಿಸಲು ಹಲವು ವಿಧದ ಯೋಜನೆಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಂಡಿದೆ. ಕ್ಯಾಂಪೇನ್ಗಳ ಮೂಲಕ ಹಬ್ಬ ಹರಿದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಬುಕ್ ಸ್ಟಾಲ್ಸ್ ಇಡುವುದರ ಮೂಲಕ ಪುಸ್ತಕಗಳ ಹಂಚುವಿಕೆ ಹಾಗೂ ಮಾರಾಟ ಸತತವಾಗಿ ನಡೆಯುತ್ತಿದೆ. ಇಸ್ಕಾನ್ ವತಿಯಿಂದ ದಿನನಿತ್ಯವೂ ಭಗವದ್ಗೀತಾ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಂ ಪ್ರವಚನಗಳು ಮಂಗಳೂರಿನ ಟಿವಿ ಚಾನೆಲ್ V4 ನ್ಯೂಸ್ನಲ್ಲಿ ಪ್ರಸಾರವಾಗುತ್ತಿದೆ ಹಾಗೂ ಈ ಕ್ಲಾಸ್ಗಳು ಯೂಟ್ಯೂಬ್ನಲ್ಲೂ ಲಭ್ಯವಿದೆ. ಒಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಇಸ್ಕಾನಿನ ಈ ಎಲ್ಲ ನಿಸ್ವಾರ್ಥ ಸೇವೆಗೆ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಪ್ರಶಂಸೆ ವ್ಯಕ್ತವಾಗಿದೆ. ಬನ್ನಿ, ಇಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ನೀವು ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಭಗವಂತನ ಕೃಪೆಗೆ ಪಾತ್ರರಾಗಿ ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಸಂಘದೊಂದಿಗೆ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕವಾದ ದಿವ್ಯ ವಾತಾವರಣದಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ದಿನ ತಂಗಲು ಎಲ್ಲ ಅನುಕೂಲಗಳನ್ನು ಇಸ್ಕಾನ್ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದ್ ದೇವಾಲಯ ನಿರ್ಮಿಸಿದೆ. ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ತುಂಬು ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರುವ ಇಸ್ಕಾನ್ ರಾಧಾ ಗೋವಿಂದ್ ಭಕ್ತವೃಂದ.
ದಿನಂಪ್ರತಿ ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲ್ಗಳಲ್ಲಿ ಭಾಗವತ ಹಾಗೂ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಪ್ರಚಾರ ಪಡೆಯಲು ಈ ಸಂಖ್ಯೆಗೆ ವಾಟ್ಸಪ್ ಮೆಸೇಜ್ ಕಳುಹಿಸಿ. ವಾರಾಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ ವಿಡಿಯೋ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಕ್ಲಾಸ್ಗಳಲ್ಲೂ ಈ ನಂಬರ್ ಮೂಲಕ ನೀವು ಭಾಗವಹಿಸಬಹುದು. ನಮ್ಮ ವೆಬ್ಸೈಟ್ www.iskonmangaluru.com. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ. ಶ್ರೀ ಶುಕದೇವ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಾಡಿ, ಕಿಂಗ್ ಆಫ್ಟರ್ ಅಗಸ್ತ್ಯ ಮುನಿ ಹ್ಯಾಡ್ ಕರ್ಸ್ ಕಿಂಗ್ ಇಂದುಮ್ನ, ದ ಮುನಿ ಲೆಫ್ ದ ಪ್ಲೇಸ್ ಅಲಾಂಗ್ ವಿತ್ ದ ಡಿಸೈಪಲ್. ಸಿನ್ಸ್ ದ ಕಿಂಗ್ ವಾಸ್ ದ ಡಿವೋಟಿ ಎಕ್ಸೆಪ್ಟೆಡ್ ಅಗಸ್ತ್ಯ ಮುನಿ ಕರ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ದ ಡಿಸೈರ್ ಆಫ್ ದ ಸುಪ್ರೀಮ್ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿ ಆಫ್ ಗಾಡ್ ಹೆಡ್. ದೇ ಫಾರ್ ಆಲ್ ದೋ ಇನ್ ಇಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಲೈಫ್ ಇ ಗಾಟ್ ದ ಬಾಡಿ ಆಫ್ ಎನ್ ಎಲಿಫೆಂಟ್, ಬಿಕಾಸ್ ದ ಡಿವೋಟ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಇ ರಿಮೆಂಬರ್ಡ್ ಹೌ ಟು ವರ್ಷಿಪ್ ಅಂಡ್ ಆಫರ್ ಪ್ರೇಯರ್ಸ್ ಟು ದ ಲಾರ್ಡ್. Amazing shloka, deep meditation. तो ब्रीफ में, सारांश में क्या हुआ है, इंद्रदुम्न मान के राजा थे एक द्रविड़ देश में, मतलब साउथ इंडिया में हमारी जगह, और वहाँ पे एक संत आए. अभी तो आजकल तो ऐसे लोग हैं नहीं कि संत आए. प्रभुपाद जी को कोई बोला कि देवता लोग नहीं आते, प्रभुपाद जी बोले यज्ञ कहाँ है आपके. देवता लोक जैसे करोड़ों देवता हैं वैसे ही करोड़ों संत हैं. मध्वाचार्य समझाते हैं, जैसे हमारे करोड़ों देवता बोलते हैं करें, वैसे ही करोड़ों संत लोग भी हैं, बहुत पावरफुल संत हैं. चीफ लोगों के नाम ही अगस्त्य, ये सब चीफ हैं. वैसे आपके जन लोग, तप लोग, यहाँ बड़े बड़े संत लोग रहते हैं. जब सुखदेव गोस्वामी के आने से पहले सारे संत उधर इकट्ठे हुए थे परीक्षित महाराज को मिलने. सिमिलरली भीष्मा के शरीर छोड़ने के भी सारे दुनिया भर से संत आए थे, बहुत बड़े बड़े संत हैं उधर ऋषि. तो अगस्त्य मुनि भी एक महान ऋषि हैं. वो एक कुटी में आए और इंद्रदुम्न महाराज अभी वनप्रस्थ हो चुके थे और ध्यान से वो आनंद से भगवान पे मेडिटेशन कर रहे थे. सो अगस्त्य मुनि अंदर आए, अरे भाई कुछ पानी मिलेगा, और आपके इंद्रदुम्न महाराज बिल्कुल. तो अगस्त्य मुनि को गुस्सा आया, बेशरम, एटलीस्ट हमको तुम्हें मतलब तुम राजा हो, हम संत हैं, तुमको हमको वेलकम करने का, थोड़ा पानी पिलाने का, कुछ खाना खिलाने का, कुछ बोलने का, इज्जत देने का, नमस्कार करने का, दंडवत करने का, और तुम आँख बंद करके बैठे हो, और गुस्सा आ गया. सिमिलर समिक ऋषि जैसा ही है करीब करीब. और उसके बाद उसको श्राप दे दिया, तू जा हाथी बन जा, तू तेरा दिमाग हाथी का ही है, तेरे को बुद्धि नहीं है तेरे पास. तो प्रभुपाद जी बोलते हैं यस, हाथी के पास शरीर बड़ा होता है लेकिन बुद्धि नहीं होती. क्यों? एक मनुष्य छोटे से मनुष्य का नौकर बन जाता है हाथी, है ना. उसके लिए बड़ा बड़ा पत्थर उठा के घूमता है, लकड़ी जंगल में लकड़ी यही निकालते हैं, हाथी खींचते हैं, बहुत काम करता है उसको, क्योंकि बुद्धि नहीं है उसके पास. शरीर बड़ा है लेकिन बुद्धि कम है. कुछ जानवर हैं शरीर छोटा लेकिन बुद्धि बहुत है, और कुछ जानवर हैं शरीर बड़ा है लेकिन बुद्धि नहीं है. तो हाथी का बुद्धि नहीं है, शरीर बहुत बड़ा है. सो इसमें प्रभुपाद जी मेडिटेशन करते हैं. बहुत सुंदर यह है कि इंद्रदुम्न महाराज को कोई गुस्सा नहीं आया. तो एक्चुअली ऐसे पता कर सकते हैं, जनरली क्या होता है, नहा धो के तो सभी लोग शांत बैठे हैं, लेकिन थोड़ा जरा उसको इच करो, अंदर क्या है बाहर आ जाता है उसके. वो एग्ज़ाम्पल था ना, बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल हम डिस्कस कर रहे थे. अगर किसी के कप में चाय हो, चाय छोड़ो हम तो चाय नहीं पीते, दूध हो या जूस हो, कोई आगे झटका लगाएगा तो क्या गिरेगा कप से, क्या है वही गिरेगा ना. दूध है तो दूध गिरेगा, जूस है तो जूस गिरेगा. अब दूध है तो जूस नहीं गिरेगा. तो सिमिलरली जिसके दिल में शांति है, जितना भी हिलाओगे शांति बाहर आएगी, और जिसके दिल में कृष्ण प्रेम है ऐसी हालत होगी. उससे पता चलता है, जैसे आप मुश्किल सिचुएशन में आप बिहेव करते हैं, आपको और दूसरों को पता करता है अंदर क्या रखा हुआ है आपने. ठीक है, उसने क्या रखा था अंदर इंद्रदुम्न महाराज ने, कृष्ण प्रेम. वो असली में, तो कृष्ण ने टेस्ट करके दिखाया. क्या टेस्ट करके दिखाया, कि इतना मुश्किल सिचुएशन में भी उसको क्या याद आया, चलो भगवान की इच्छा है, भगवान की इच्छा बिना मेरे को श्राप तो मिल नहीं सकता, और ये तो संत हैं, इनको तो मैं लड़ नहीं सकता,
इनको तो स्वीकार कर। जैसे परीक्षित महाराज को जो समग्र कृष्ण से श्राप मिला था, श्रृंगी से श्राप मिला था, वो भी उसको श्राप दे सकता था, काउंटर कर सकता था, उसको मार भी सकता था, राजा था, लेकिन ठीक नहीं, ये तो संत है, स्वीकार करते हैं। तो प्रभुपाद जी इसमें बहुत फेमस श्लोक कोट कर रहे हैं, इसकी वजह से उसको वैकुंठ जाने को मिल गया, टिकट मिला, ये टेस्ट पास हुआ उसने। इतना मुश्किल सिचुएशन, कोई गलती नहीं था उसका, करेक्ट। तो ब्राह्मण का बिहेवियर और क्षत्रिय का बिहेवियर अलग होता है। क्षत्रिय को इंसल्ट दोगे वो नहीं सह सकते। ध्रुव महाराज को नारद जी ने बोला था, भाई तुम क्या जंगल जाके, तुमको राज्य चाहिए, पिताजी से भी बड़ा और दादाजी से भी बड़ा, ये सब क्या पढ़े हो, ये तो अपने ही पाप कर्म है, कुछ कभी कभी कोई कुछ बोल देता है, अपने ही पुराने, तुमने किसी जन्म में किसी को अपमान किया होगा, इस जन्म में तुम्हें वो सौतेली माँ ने अपमान कर दिया। अरे छोटे बच्चे हो यार, बच्चे को तो कोई कुछ भी बोल देता, तुम इतना सीरियसली क्यों ले रहे हो। तो ही कुड हैव टेकन नो। तो ध्रुव महाराज बोलते हैं, भाई क्या बोल रहे हो नारद मुनि जी, मैं तो क्षत्रिय हूँ, क्षत्रिय का खून चल रहा है मेरे शरीर में, मैं अपमान नहीं सह सकता, वो क्षत्रिय है और ये भी क्षत्रिय था, लेकिन अभी ये सब त्याग कर चुका है, अभी ये संत के मूड में है, अभी संत बन चुका है, तो इसलिए इसको गुस्सा नहीं आया, नहीं तो गुस्सा आ जाता, अरे मैं कुछ नहीं किया और तुम ऐसा बोल रहे हो। और दूसरी सिचुएशन भी है, संत ने गुस्सा किया, संत को ऊपर अपराध नहीं करेंगे वैदिक कल्चर में, राजा कह रहे उसको, राजा क्षत्रानी ने क्षत्रिय को अपराध किया तो उसने स्वीकार नहीं किया, लेकिन अगर संत ने किया तो जनरली अपराध नहीं लेते हैं, उसको एक क्या कहते हैं, आशीर्वाद के रूप में ही ले लेते हैं, आशीर्वचन आशीर्वाद के रूप में ही ले लिया उसने, चलो भाई अब क्या करें। तो ये बहुत बड़ा क्वालिफिकेशन है भक्त का, क्योंकि जीवन तो चलता रहता है ऊपर नीचे, हमारा लक्ष्य तो भगवत धाम जाना है, लेकिन हमेशा सिचुएशन कंफर्टेबल नहीं रहेगा, हमारा शरीर कभी भी डिस्टर्ब हो सकता है, हमारा मन कभी भी डिस्टर्ब हो सकता है, लेकिन दोनों के डिस्टर्ब होने के बावजूद भी हम शांत रहें और भक्ति में प्रगति करते रहें, ये एक अलौकिक गुण है, कह रहे इससे पता चलता है अब कितना प्रगति हुआ आपका, है ना, कोशिश करना चाहिए, ऐसा नहीं है अभी तो है, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में कृष्णा हमको दिखाते हैं कि देखो भाई अपनी हालत देखो, अभी बहुत मोड्स हैं, अभी तुम्हें मेरे पे पूरा विश्वास नहीं आया है, तुमको विश्वास नहीं आया कि मैं कंट्रोल में हूँ, मैं पूर्ण रूप से कंट्रोल में हूँ, तुमको जो क्या है वो करो, प्रभुपाद जी हमने कुछ आदेश दिए हैं उसका पालन करो, फिक्र नहीं करो, पूरी दुनिया कृष्णा के कंट्रोल में है और चल रही है, हाँ कृष्ण जी अपना काम कर रहे हैं, तुम अपना काम करो, जो भी अपने का सेवा है खुशी से करो, अपने आप सब कुछ होने वाला है। तो ये विश्वास होना चाहिए, ये विश्वास आसान नहीं है, लेकिन जब सिचुएशन डिफ़िकल्ट होती है और हम विचलित हो जाते हैं तो हमें भगवान पर विश्वास कितना कमज़ोर दिखता है, करेक्ट, विचलित हो जाते हैं। अब ये देखो इतना बड़ा श्राप, इसका एग्जाम्पल, इसका सिमिलर श्राप मिला था चित्रकेतु को, चित्रकेतु भी महान राजा था, तपस्या करके भगवान का दर्शन लिया था, भगवान के दर्शन लेने के बाद वो एक बड़े विमान में बैठा घूम रहा था हजारों बीवियों के साथ, आनंद में था, और इधर उसको श्राप मिल दिया दुर्गा जी ने कि जा तू देख एक राक्षस बन जा। लेकिन उसको भी राक्षस बनने के बावजूद भी, जब राक्षस बनने का श्राप मिला उस समय क्या हुआ, उसने पार्वती जी को नमस्कार किया, तो शिव जी सब कुछ देख रहे थे, बोले आपको तो मालूम है क्या हुआ था, उसके गोदी में बैठी हुई थी पार्वती शिव जी, और शिव जी प्रवचन ले रहे थे, तो चित्रकेतु हंसा, अरे शिव जी ये ऐसा प्रवचन लेते हैं क्या बीबी को गोदी में रख के, हंसा, ये गलत तरीका। तो शिव जी ने कोई अपराध नहीं लिया, पॉइंट तो ठीक था उसका, उन्होंने बहुत महान है वो भी भक्त, ठीक है, उनको मालूम था कि दिल में कुछ उसके लिए मेरे लिए वैश वो द्वेष नहीं है, ये हंस रहा है सिचुएशन देख के, या अजीब सी सिचुएशन देख के। आप कहीं जाओ, आप खुद सोचो, आप किसी मंदिर में गए और वहाँ कोई गृहस्थ बैठा है प्रवचन ले रहा है बीवी गोदी में रख के, आप तो डेफिनेटली हंसोगे क्या हो रहा है इधर, हंसेगा नहीं कोई, हंसेगा तो कोई अजीब चीज़ नहीं किया, चित्रकेतु तो ने जो किया वो नेचुरल था, लेकिन शिव जी की सिचुएशन अलग है, वो करीब करीब नारायणी है, दूध दही बना हुआ है, बस दही दूध है और नहीं भी है,
तो उन्होंने उनको उनको ऐसा जज करना नहीं चाहिए था, इसलिए पार्वती को गुस्सा आया। लेकिन श्राप देने के बाद चित्रकेतु को श्राप दिया, तो बन जा राक्षस, तो शर्म नहीं आती है? ब्रह्मा की भी हिम्मत नहीं होते मेरे पति को दंड देने की, तेरे को किसने बना दिया है राजा कि पूरे ब्रह्मांड घूम के तू गलत है, तू ठीक है, तो दंड है ना, तेरे को किसने ये काम दिया है भाई? तू मेरे पुत्र, उन्होंने प्रेम से बोला, मेरे पुत्र तुम्हें श्राप देती हूँ, तुम राक्षस बनो। और चित्रकेतु नमस्कार किया, स्वीकार। तो उस समय शिव जी क्या बोलते हैं, देखो पार्वती नारायण के भक्त, देखो कितने सुंदर भक्त होते हैं, तुमने उसको इतना बड़ा श्राप दे दिया। नारायण वर्द श्लोक नारायण परा सर्वे ना कुतश्च न विभियति स्वर्ग, हाँ स्वर्ग अपवर्ग नरकेशु अपि तुल्यात दर्शिनः, सब बराबर है नारायण के भक्त के लिए, नरक स्वर्ग सब बराबर है। ये बोलना आसान है, ये बहुत बहुत अद्वितीय सिचुएशन होती है। बलि महाराज के भी सिचुएशन, ये भागवत में सिचुएशन बार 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 समझाई गई है दिखाने के लिए कि भक्त का लक्षण देखो। प्रहलाद महाराज का सिचुएशन देखो सिमिलर, बलि महाराज का सिचुएशन देखो सिमिलर, सब कुछ ले लिया गया, प्रहलाद महाराज को इतना मारने की, लेकिन मन बहुत शांत। एक बारी भी उसने नहीं बोला भगवान को क्या कर रहे हो। इवन प्रभुपाद जी बोलते हैं ऐसा नहीं है कि भक्त हो तो तुम्हें मुश्किल नहीं आएगी, पांडव लोग इतने मुश्किल में रहे, प्रहलाद महाराज इतने मुश्किल में रहे, यही नहीं, अरे मैं तो भगवान का भक्त हूँ, मेरे को क्यों प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन एक चीज़ है, ये स्थिति, ये जो टेस्टिंग होती है महान भक्त की होती है, तो चिंता नहीं करो, भगवान जनरली भक्त को चिंता में नहीं डालते। जो महान भक्त हैं उनको ऐसा टेस्ट दिया जाता है एग्जाम्पल बनाने के लिए, भाई देखो भक्त ऐसे होते हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग तो फिर भक्ति से डर जाएंगे, अरे कृष्ण तो बड़े कठोर हैं, ऐसा भयंकर टेस्ट मार देते हैं। जनरली ये टेस्ट साधारण भक्त को नहीं दिए जाते। ऐसा नहीं है कि हमको भी पकड़ के ले जाएगा, इधर से मारने की कोशिश करो उधर से, हम लोग का भगवान पर विश्वास टूट जाएगा अगर ऐसा हो। हम अभी कनिष्ठ भक्त हैं, समझ रहे हैं? लेकिन जो महान भक्त होते हैं वो कृष्ण उनको उदाहरण दिलवा देते हैं उनके थ्रू, और उनको कुछ नहीं होता, वो तो आनंद के सागर में। जैसे इंद्रदुम्न, आप उसका स्थिति सोचो, इतना आनंद में खुश है, उसको शरीर और भौतिक सिचुएशन से कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला उसको। वो इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं भौतिक वस्तु अगर आप पाओगे टेंशन नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, मिल गई फिर टेंशन, गुम ना जाए, टूट ना जाए। कोई मोबाइल चाहिए आपको बाहर, करेक्ट? तो सिमिलरली बाकी एग्जाम्पल में भी सिमिलर है, चित्रकेतु को भी भक्ति नहीं ले पाए, वो आप नहीं ले सकते। तो यही एक्चुअली जीवन में कोशिश करना चाहिए, इसलिए महान भक्त का ये फेमस श्लोक है, इसको समझ लेते हैं। तत्ते अनुकंपान सुसुमिक्षमानो भुंजान एवात्मकृतम विपाकम हृदवाग वपो भी विदधम नमस्ते जीवे तो यो मुक्ति पदे सदाय भाग। मतलब समझिए, तत्ते अनुकंपा, जो जीवन में जो भी स्थिति आती है हमेशा कृष्ण की कृपा ढूंढ रहा है, कृष्ण जी कृपा करो मेरे पे, कृपा करो, कृपा करो, कृपा करो, कृपा करो, हमेशा भगवान की कृपा, भगवान की मर्सी को ढूंढ रहा है मेरे पे, मैं कृपा कृपा मेरे को चाहिए आपका, हाँ जो चाहोगे तो मिलेगा। तत्ते अनुकंपान सुसिमक्षमानः, हमेशा उसके लिए कृपा के लिए होप कर रहा है। सुसिमिक्षमाना प्रभुपाद जी ट्रांसलेट करते हैं अर्नेस्टली होपिंग फॉर, किसके लिए? भगवान मेरे पे कृपा करें, ठीक है। भुंजान एवात्म कृतम विपाकम, लेकिन उसको जो भी शरीर में मुश्किल आ रही है, इस दुनिया में जो मुश्किल आ रही है, आत्मकृतम विपाकम, उसको भुंजान कर रहा है, उसको भोग रहा है वो, और समझ रहा है ये मेरे ही पाप कर्म है। अरे भाई पैर में दर्द हो गया, सिर में, ये मेरे ही पाप कर्म है, आ रहे हैं, ठीक है। भुंजान एवात्म कृतम विपाकम हृदवाग वपो भी विदनम नमस्ते, किसी भी स्थिति में वो उसका हेल्थ अच्छा है, नहीं है, सिर दर्द है, हृदवाग वपो, दिल से, अपने मुंह से और अपने शरीर से भगवान को नमस्कार कर रहा है, भगवान को ग्लोरीफाई कर रहा है, नमस्ते विदधम, भगवान को ओबिसेंसेस दे रहा है, विदधम ऑफरिंग ओबिसेंसेस जीवेत, ऐसा जो भक्त है यह वह मुक्ति पदे टू द पोजिशन लिबरेशन सा ही दायाभाग,
जीवेत मुक्ति पदे सदाय भाग, भगवान के वैकुंठ धाम जाना उसका एक अधिकार बन जाता है। तो गजेंद्र का भी वही हुआ, उसको इतना बड़ा श्राप मिला, कोई गलती नहीं थी उसकी। उसने अगस्त मुनि क्या कर दिया तुमने, ये मैं तो कुछ भी नहीं किया था, मैं तो बैठा ध्यान से भगवान का ध्यान कर रहा था, तुम कैसे संत हो हैं? हम तो ये बोलते सच में, हम ऐसा बोलते, भगवान की इच्छा है, इतने बड़े संत हैं श्राप दे दिए, ठीक है भाई, लेकिन हाथी भी बन जाऊंगा, भगवान का सेवा नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। हृदयवाग वपु भी अपने ही पाप कर्म है, मैंने कुछ पाप कर्म किए होंगे, इसलिए भगवान की इच्छा के बिना ये तो हो नहीं सकता, ठीक है, मेरे ही कुछ पाप कर्म होंगे, अब मेरे को हाथी बनना है, ठीक है, मैं स्वीकार करता हूँ, लेकिन भगवान की सेवा नहीं छोड़ा। इसलिए जब भगवान आए, उसको वैकुंठ धाम जाना उसका अधिकार बन गया, करेक्ट। अगर आप इस तरह जीवन अगर जियोगे तो वैकुंठ धाम जाना अपना अधिकार बन जाता है, ठीक है। और इसे इसलिए भक्त खुश हो जाता है और शांत हो जाता है। क्यों खुश होता है भक्त? बिकॉज उसको हमेशा भगवान की कृपा का, उसको ऑलरेडी दिख रहा है कि मैं कितना फॉर्चुनेट हो गया, अरे हमको इतने महान भक्त की शरण मिली है, हमको कृष्ण की शरण मिली है, हरि नाम जाप करने का अवसर मिला है, करेक्ट। भक्त को तो खुश होना चाहिए। एक अरे प्रवचन दे रहे थे, एक आदमी बैठा था, तो प्रवचन मैं ऑर्डर देता हूँ खुश हो, क्योंकि जब तक आप खुश नहीं होगे तब तक आप भगवान को नहीं समझ सकते। एवं प्रसन्न मनसो भगवत भक्ति योग्यता, तो भक्त को हमेशा खुश रहना चाहिए। जब तक आदमी खुश नहीं बनता भगवान के तत्व को नहीं समझ सकता, दुखी आदमी भगवान को नहीं समझ सकता, दुखी है तो मतलब माया में है, अरे भगवान ने ऐसा क्या कर दिया कि दुखी हो, करेक्ट। अब ये गजेंद्र का अगर कृष्ण जी रोक सकते थे श्राप नहीं रोका, ठीक है भाई, श्राप मिल गया, भगवान की अनुमति के बिना नहीं हो सकता था, करेक्ट। कृष्ण ने अनुमति दे दी उसको, कर दे श्राप, अब भगवान की अनुमति से ही श्राप हुआ है, ठीक है स्वीकार। और उसके बाद हाथी का भी जीवन मिला, उसको ये नहीं दुख, क्या मैं तो बेटा राजा था, हाथी बना दिया मेरे को, भगवान की भक्ति का क्या फ़ायदा मेरे को, मैं तो इतना जप किया, ये किया, वो किया, और हाथी बन गया, नहीं, शांत। और तब भी भगवान को याद करता रहा, और जब उसकी स्थिति बहुत भयंकर स्थिति आ गई, बहुत दिल से उसने भगवान को पुकारा, कह रहे तो अगर ये वैकुंठ नहीं जाएगा तो कौन वैकुंठ जाएगा, अगर इसको वैकुंठ नहीं ले जाएंगे लोग तो भगवान तो किसको ले जाएंगे वैकुंठ, करेक्ट। परफेक्ट, ही इज़ रेडी टू बी टेकन, बहुत दिल से प्रेम से कृष्ण जी उसको अपने साथ वैकुंठ ले गए। अभी इस पूरे लीला में, और इसमें भी लिखा है लीला में कि इस लीला को अगर आप श्रवण करेंगे तो बहुत फल है, तो इसलिए श्रुति फल, हर चैप्टर भागवत का पढ़िए, हर लीला का पढ़िए, उसके एंड में श्रुति फल होता है, करेक्ट। तो जब भी टाइम मिलता है थोड़ा पढ़िए, थोड़ा पढ़िए, आधा घंटा मिलता है, 10 मिनट मिलता है, 5 मिनट मिलता है, 1 मिनट मिलता है, कहीं भी टाइम मिलता है, कुछ कुछ भगवान के नाम जप करिए, कुछ पढ़ते रहिए, बिकॉज बहुत फल है उसमें, बहुत फल है। और ऐसे गजेंद्र का लीला पढ़ के हमको भी उत्साह मिलता है, प्रोत्साहन मिलता है कि चलो भाई भक्त बनने की कोशिश करते हैं, देखो कितने महान भक्त है, भक्त ऐसे होते हैं, हमको भी उत्साह मिलता है पढ़ के। श्रील प्रभुपाद की।